हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बताने वाली हूँ आपको एक ऐसी चाय जिसको पी के आपकी जुकाम और खांसी दोनों गारंटेड ही ख़त्म हो जाएगी। सो देखते रहिए और लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए, सबसे पहले हम एक पतीला लेंगे। इसमें हम डालेंगे 1 कप दूध। ये होल फैट मिल्क होना चाहिए। हम डाल रहे हैं इसमें 1 टेबल स्पून चाय पत्ती। इसको ऑन करेंगे, इसको बॉईल हो। हम लेते हैं 1 टुकड़ा अदरक का, थोड़ी सी काली मिर्च, 2-4 दाने। आप चाहे तो थोड़ी सी दालचीनी भी डाल सकते हैं, ये टोटल ऑप्शनल है, पर ज़्यादा नहीं डालनी है। आप अपने हिसाब से ये क्वांटिटी ऊपर नीचे। फुल सब्जी की भी डाल सकते हैं, जैसे मैंने इधर 2 पत्ते लिए हैं, 1 राम 1 शाम, तो ये भी अपन डाल सकते हैं तोड़ के। ये रेडी हो चुका है, हमारी चाय ऑलमोस्ट बन के रेडी है। हमें इसमें हमारी ये डालनी है जो अदरक का मिक्सचर था, हम डाल के अच्छे से मिला देंगे हमारा गुड़। देखिए, हम 1 चाय के हिसाब से इतना गुड़ ले रहे हैं, 1 चाय के हिसाब से इतना गुड़ ले रही हूँ मैं। आप चाहें तो इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्वांटिटी को। ज़्यादा चाय बना रहे हैं आप ज़्यादा गुड़ लीजिए। अभी 1 कप चाय है तो मैं इस गुड़ को थोड़ा सा तोड़ के इसमें डाल देती हूँ। हमेशा गुड़ को चाय जब रेडी हो जाए उसके बाद ही डालें। गुड़ हो या चीनी हो, जो भी हो, आपको लास्ट में ही डालनी है। उससे उसका मिठास भी अच्छा रहता है और लगती भी कम है। हम इसमें 1 कटोरी में लेंगे थोड़ी सी केसर, और 1 हमने ली है इलायची। हम इसको भी फोड़ लेंगे। हम दोनों को मिक्स करके ही फोड़े। देखिए, आपके पास मिक्सचर रेडी है। इसको हम बाद में टॉप पे पहले हम एक ग्लास में छान लेंगे, 1 कप में। ट्रे हमने पहले से सजा रखी है, हम इसमें लगाएंगे इसको। और ऊपर से गार्निश के लिए हम जो ये काटे थे इलायची और केसर का जो मिक्सचर था हमारा, हम ऊपर से वो डाल देंगे इसमें थोड़ा सा। और लीजिए, रेडी है हमारी अदरक और गुड़ की चाय। सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।